अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू अनदर व्लॉग। मेरी इस हालत को देख के परेशान ही होना है। मैं जस्ट अभी सो के उठी हूँ। इट्स 6 AM। यस, आपने बिल्कुल ठीक सुना है, इट्स 6 AM इन द मॉर्निंग एंड आई एम अवेक। तो सीन कुछ ये है कि हम लोगों ने प्लान बनाया था 2-3 दिन पहले कि हम लोग जो ना वॉल्ट सिटी फ्लोर को थोड़ा सा एक्सप्लोर करेंगे, क्योंकि यहाँ पे कुछ एक दो चीज़ें यानी डिकोर टाइप हुआ हुआ है। तो हमने कहा कि चलो लेट्स प्लान आउट और हम लोग वहाँ चल के देख कर आते हैं। तो जिन लोगों को पता है मेरा, उन लोगों को आइडिया होगा कि मैं लेट उठती हूँ। तो 4-4:30 तक मुझे नींद आती है, तो आज नींद ही नहीं आ रही थी। एक तो ये था कि जाना है, उसकी वजह से नींद नहीं आ रही। दूसरा पता नहीं, आई डोंट नो क्यों नींद नहीं आ रही थी। तो आई ट्राइड हार्ड, फिर भी मैंने 6 बजे की मेरी आँख लगी और 6:30 मेरा अलार्म बोल पड़ा है। तो बस उठ गई। फिर मैं 10-15 मिनट उठते 7 बजे के लिए मैं उठी हूँ। और अभी मैंने कहा मैं पहले ये थोड़ा सा क्लिप जो है ना वो रिकॉर्ड कर लूँ। अभी आई हैड टू प्रेस माई कपड़े और देन मुझे जो है तैयार होना है और निकलना है। वैसे तो मैं 7 बजे घर से एग्जैक्ट निकलना था, लेकिन कोई बात नहीं, तब 10-15-20 मिनट मुझे मैक्सिमम 20-25 मिनट लगेंगे एंड मेरे कपड़े प्रेस होने में तैयार हो जाऊँगी। तो फिर निकलते वक्त मैं तैयार हो जाऊँ, फिर आप लोगों को बताती हूँ कि अगला पॉइंट है क्या सीन है। आई एम रेडी, मैं तैयार हो गई हूँ, अब हम लोग निकल रहे हैं और मैं वहाँ पहुँचती हूँ, फिर आप लोगों के साथ सारे सीन जो है वो शेयर करती हूँ। वी आर एट मस्जिद वज़ीर ख़ान। हम लोग अभी मस्जिद वज़ीर ख़ान आए। एक्चुअली हम आज अंदरून जो है ना एक्सप्लोर करने वाले हैं, तो मैं आप लोगों के साथ सारी चीज़ें डिटेल शेयर करूँगी। अब अभी मस्जिद वज़ीर ख़ान आए हैं, फिर हम सुरजान सिंह गली जाएँगे और फिर उसके बाद जो है मेरी पूरी कोशिश है कि मैं शाही इमाम भी जा सकूँ और जहाँ तक हो सका सारी चीज़ें आपके साथ शेयर करूँगी। तो स्टे ट्यून्ड। The Wazir Khan Mosque is located in the city of Lahore, capital of the Pakistan province of Punjab. Construction of Wazir Khan Mosque began in 1634 and was completed in 1641. The mosque is located in the walled city of Lahore along the southern side of Lahore's Shahi Guzargah, or you can call it Royal Road, which was a traditional route traversed by the Mughal nobles on their way to royal residences at the Lahore Fort. The mosque courtyard contains a pool used for Islamic ritual washing called wuzu. Walls of the prayer hall's interior are also decorated with calligraphy in both Arabic and Persian. Each wall is divided further and contains a unique mosaic design. The arched niche at the mosque entrance facing Wazir Khan Chowk is richly decorated with floral motifs. The mosque interior was richly embellished with the frescoes that synthesize Mughal and local Punjabi decorative traditions, while the exterior of the mosque was lavishly decorated with intricate Persian style kashikari tile work. अच्छा, हम लोग ना पहुंच गए हैं सुरजान सिंह गली के अंदर, तो मैं आप लोगों को वहां के सारे सीन चेक करवाती हूं। So guys, now we are at Shahi Hammam. The Shahi Hammam is the last remaining Mughal era Hammam in Lahore. In keeping with Persian tradition, the baths were illuminated by sunlight and filtered through several openings in the bath ceiling, which also added ventilation. The Hammam consisted of 3 parts: the Jamaakhana, dressing area, Neem Garam, warm baths, and Garam. Hot baths. The baths were gender segregated and contained a reception chamber as well as small prayer room.
Most of the hammam's interior was preserved intact, and several Mughal area frescoes have been preserved. So let's move on to the details. This Shahi Hammam contains total 21 baths, 8 warm baths, 8 hot baths, and 5 steam baths. So that's the main hot part of this hammam, where people come and take steam baths. Now we are at the main part, the center part of this hammam. These are the fire chambers where steam were coming out and people were waiting for their turn to take steam baths. Now this is the main area of the steam bath. They preserve this area with the glass thing and the floor, and these are the corners which is used for whispering. When the kings and the princes are here and taking steam baths, their servants are standing in their corners and they whisper from this corner to other corner. They just whisper and the other one listens it very clearly. I experienced this thing personally. I standing at that place at that corner and the other person standing on other corner, and I just whisper and the person listens it very clearly. Trust me, just try it for once and you will be amazed. So these are the historic things that are excavated during the preservation of the Shahi Hammam. जी तो वी आर बैक एट होम. अभी जो है वो 10 बज रहे हैं और मैं सिर्फ जो है ना आधा घंटा सोई हुई हूँ, और अब बस मैं चेंज करूँगी और मैं लस्सी बनाने लगी हूँ, लस्सी पीऊँगी और फिर हम सोने की कोशिश करेंगे कि सो जाएँ थोड़ा बहुत. मेरी तो यही कोशिश है कि मैं थोड़ा सा सो जाऊँ, क्योंकि अभी मेरी आई स्वेल हुई हुई हैं और बस जाना था. कल रात को मुझे नींद नहीं आ रही क्योंकि मेरी जो है रूटीन बहुत ज़्यादा लेट हुई हुई है. आपको पता है, जिनको पता है उन लोगों को पता ही है कि मैं सोती लेट हूँ, उठती लेट हूँ, तो जाहिर सी बात है टाइम से पहले तो नींद नहीं आएगी है. तो बस मैं और कोई 6 बजे के करीब मैंने तंग आकर आंखें बंद करके ज़बरदस्ती लेटी, और आई थिंक उसी टाइम मेरी आंख लगी है. एंड 6:35 पे मेरा अलार्म बज गया और मैं उठ गई हूँ 10 मिनट के बाद. 45:50 पे उठ गई थी और फिर मुझे जाना था, रेडी होना था. तो होप आप लोगों को जो है ना वीडियो पसंद आई होगी. अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और जाकर अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ ये शेयर करें और विज़िट करें जगह. ये वाकई एक्चुअली हमारे लाहौर का हमारा ये कल्चर है, ये ब्यूटी है हमारे लाहौर की. और जितना ज़्यादा इसको आप लोग शेयर कर सकते हैं करें, ताकि सबको पता लगे कि हाउ ब्यूटीफुल आर लाहौर इज़. सो मिलती हूँ अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़.